दुनिया के 10 सबसे बदसूरत पक्षी। एक गिद्ध, दो माराबो सारस, तीन शूबिल, चार कैलिफोर्निया कोंडोर, पांच इंडियन कोंडोर, छह काकापो, सात ग्रेटर एडजुटेंट, आठ उत्तरी बाल्ड इबिस, नौ दक्षिणी ग्राउंड हॉर्नबिल, 10 काठीचोच वाला सारस। याद रखें, सुंदरता व्यक्तिपरक है और ये पक्षी अपने अपरंपरागत दिखने के बावजूद अपने पारिस्थितिक तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।